ठंडी शुरू हो चुकी है और एक गर्म पानी की बाल्टी का सुकून किसी को भी रिलैक्स करा सकता है। पर सवाल यह है कि कौन सा गीज़र लेना चाहिए और उसकी कैपेसिटी कैसे सेलेक्ट करते हैं। नमस्ते दोस्तों, मैं सत्य आपका स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज हम बात करेंगे कि इस विंटर के लिए घर में बेस्ट गीज़र कैसे सेलेक्ट करें, उसकी कैपेसिटी कैसे डिसाइड करें। अगर आप भी कंफ्यूज हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही काम का है। देखिए, मार्केट में गीज़र दो टाइप के आते हैं, इंस्टेंट गीज़र और स्टोरेज गीज़र। इंस्टेंट गीज़र जो होते हैं वो छोटी फैमिली के लिए अक्सर होते हैं, जो कपल्स या 1-2 पर्सन 3 पर्सन जो जिस फैमिली में रहते हैं उनके लिए। इनकी कैपेसिटी जो है 1 to 3 लीटर्स के बीच होती है। इंस्टेंट गीज़र वर्क कैसे करता है, ये अपने अंदर स्टोर्ड वाटर नहीं रखता है, 1 से 3 लीटर का ही वाटर स्टोरेज इसमें रहता है। जब हम इसे ऑन करते हैं ये इंस्टेंटली तुरंत उस पानी को गर्म करके हमारे वॉश बेसिन या हमारे शावर तक डिलीवर कर देता है। सेकेंड टाइप ऑफ गीज़र होता है स्टोरेज टाइप ऑफ गीज़र। स्टोरेज टाइप ऑफ गीज़र जो है वो नॉर्मल मीडियम फैमिलीज़ के लिए बेटर होता है। इसमें क्या होता है कि एक अमाउंट ऑफ वाटर